स्वागत करते हैं आज की इस वीडियो में। हम बात करने वाले हैं आप अपने फ़ोन में अपनी रिंग टोन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो ये वीडियो में सिंपल स्टेप है, आपको उन्हें फॉलो करके आप अपने फ़ोन में अपनी रिंग टोन को चेंज कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो की जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने के लिए गाइस हमें सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो हमारा एक ऑप्शन आ रहा है साउंड वाइब्रेशन, तो हमें इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद हमें नीचे आ जाना है। तो नीचे हमारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है स्टार्ट, तो हमें इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी अपनी रिंगटोन लगानी है तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। तो यहाँ पर नोटिफिकेशन कॉल्स आपको जो भी है वो यहाँ से लगा सकते हैं। तो आप अपनी रिंगटोन आप चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में अपनी रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब